राधे राधे एवरीवन। तो अभी है इवनिंग का टाइम, तो मुझे करना है फ्रिज क्लीन और इसको ऑर्गेनाइज भी करना है। एक्चुअली गंदा तो बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि मैं टाइम टाइम अपनी फ्रिज को क्लीन करती रहती हूँ। तो सबसे पहले मैंने इसका प्लग निकाल दिया है और सारा सामान निकाल लिया है बाहर। और एक कपड़ा ले लिया है मैंने कॉटन का, उसको हल्का सा वेट कर लिया। और मैं इस तरह से ना 2 मैट का यूज़ करती हूँ, फ्रिज मैट का फ्रिज में, और बस इससे मैं इसको वाइप कर दूंगी। और फ्रिज में ना हमेशा फ्रिज मैट यूज़ करने चाहिए। इसकी वजह से ना आपकी जो फ्रिज की क्लीनिंग है ना वो जल्दी हो जाती है। कि जब आपका फ्रिज गंदा हो तो बस आप इन मैट को निकालें। अगर ये बहुत ज़्यादा गंदे हैं तो आप इनको वॉश कर दें, और अगर ज़्यादा गंदे नहीं तो जिस तरीके से मैंने वाइप किए हैं बस उस तरीके से वाइप कर दें। तो इसे कहते हैं स्मार्ट वर्क। तो बस 10 मिनट के अंदर मेरा फ्रिज एकदम क्लीन हो चुका है। अब मैं जो भी सारा सामान है वो सारा इसमें लगा देती हूँ। और जब मैंने इसकी क्लीनिंग की तो बहुत सारे एक्स्ट्रा बर्तन ऐसे थे कि जिनमें थोड़ा थोड़ा सा सामान था, उनको मैंने निकाल दिया। तो फ्रिज देखिए पूरा क्लीन हो गया है और ऑर्गेनाइज भी हो गया। तो आज फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स भी आने हैं, और इसीलिए ना मैंने फ्रिज की क्लीनिंग पहले ही कर ली, क्योंकि एक बार अगर मैं फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स रख देती तो फिर से ये काम पेंडिंग रह जाता। तो ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। राधे राधे।